एक गांव में एक कुत्ता रहता था, नाम था भोला। पास ही एक बकरी रहती थी, गुड़िया। दोनों ही अलग अलग स्वभाव के थे। भोला तेज, चौकन्ना और कभी कभी गुस्सैल। गुड़िया शांत, प्यारी और हमेशा मुस्कुराती रहने वाली। फर्क बहुत थे, पर दोस्ती गहरी थी। एक दिन की बात है, गांव के बाहर एक छोटा सा जंगल था जहां गुड़िया रोज ताजी घास खाने जाती थी। उस दिन भोला भी उसके साथ रहा है। अचानक गुड़िया फंस गई। उसका पैर